दोस्तों अभी हमारी क्रॉसिंग होने वाली है नई दिल्ली इंदौर नई दिल्ली सुपरफास्ट एक्सप्रेस के साथ। उधर जो दो लाइनें देख रहे हैं आप लोग, उस तरफ जो लास्ट में दो लाइनें हैं वो निकल जाती हैं अपना रिंग रेलवे की तरफ। यहाँ से आप लोग अंदर अंदर दिल्ली के चकुर बस्ती साइड निकल जाएंगे। इंदौर नई दिल्ली इंटरसिटी एक्सप्रेस